हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, जय श्री राम सभी को। आज था संडे, इसलिए जमावती तो बाज़ार सब्जियां खरीदने हम चले आए। फिर अपने पक्षियों के लिए हमने अपने खाने की व्यवस्था की। भाई पक्षियों के लिए खाना डेली डाला करो यार, और इतनी गर्मी पड़ रही है, उनके लिए पानी की भी व्यवस्था की जानी चाहिए। पानी डालकर फिर हमने खाए पोहे। पोहे खाने के बाद चले गए दुकान पर एक ऑर्डर था, वो ऑर्डर कंप्लीट किया। फिर दूसरा ऑर्डर कंप्लीट किया। एक ग्राहक के टॉप्स थे वो दिए। फिर भूख लगी आई, फिर हमने खाई मैगी। मैगी खाने के बाद हम चले गए थोड़ा शॉपिंग करने। शॉपिंग करने के बाद हम आए अपने घर। घर आकर खाया पनीर सैंडविच, बहुत टेस्टी था भाई। फिर पिया अपने अपना बादाम मिल्क। इसी के साथ हमारा दिन हुआ